आपको रेल संबंधी प्रश्न। रेल संबंधी के लिए कुछ नियम हैं, देखेंगे। फर्स्ट नियम है, जब कोई रेलगाड़ी किसी पेड़, खड़े व्यक्ति या किसी खंभे को या किसी ऐसी दूरी को पार करती है जिसकी लंबाई रेलगाड़ी के समान कुछ न हो, तब वह अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। दूसरा है, जब कोई रेलगाड़ी किसी पुल, प्लेटफार्म या सुरंग को पार करेगी, तब वह अपनी लंबाई प्लस जिसको भी पार करेगी, जैसे पुल को पार करे या सुरंग को पार करे या प्लेटफार्म को, तो अपनी लंबाई प्लस उसकी लंबाई, दोनों की लंबाई के बराबर दूरी तय करेगी। तीसरा है, जब दो रेलगाड़ियाँ एक ही दिशा में जाती हैं, तब दोनों की चाल का अंतर करती हैं। यदि एक दूसरे की विपरीत दिशा में जाती हैं, तब दोनों की चाल का योग करती हैं। और लास्ट है, किलोमीटर प्रति घंटे की चाल को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए 5/18 से गुणा करती हैं, और मीटर प्रति सेकंड की चाल को किलोमीटर में बदलने के लिए 5/18 से 18/5 से गुणा करती हैं। जैसे ये प्रश्न है, 250 मीटर लंबी ट्रेन एक पेड़ को 10 सेकंड में पार कर जाती है, ट्रेन की चाल कितनी है? हमेशा ध्यान दें रेल संबंधी प्रश्नों में कि सबसे पहले पूछ क्या रहा है प्रश्न। तो यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है चाल, तो चाल बराबर हमारा रहता है सूत्र, चाल बराबर दूरी बटे समय। प्रश्न में कुछ नहीं होता है, सिर्फ देख लें। तो हमें पता है यहाँ पर दूरी कितनी है, 250। अभी नियम में देखा था हमने, जब ट्रेन किसी पेड़ को पार करती है तो अपनी लंबाई पार करती है, तो अपनी लंबाई दे रखी है उसने 250 मीटर, और समय दे रखा है 10 सेकेंड। और देंगे बात 25 मीटर प्रति सेकेंड, या किलोमीटर में चेंज करेंगे, 25 गुणा 18/5, काट देने से 5 बार 18×5 90 किलोमीटर प्रति घंटा। चलो प्रश्न दिया है, 72 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही एक रेलगाड़ी एक खड़े व्यक्ति को 25 सेकंड में पार कर जाती है, ट्रेन की लंबाई कितनी है? वही बात सबसे पहले देखेंगे कि अगर पूछा क्या है, तो पूछा है लंबाई, लंबाई यानी दूरी, तो दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। तो यहाँ पर चाल दे रखी है 72 किलोमीटर प्रति घंटा और इधर 25 सेकंड। हमेशा ध्यान रखें कि किलोमीटर का संबंध घंटे से होता है और मीटर का संबंध सेकंड से होता है, तो ये 4 किलोमीटर में है और समय सेकंड में दिया है, तो इसे मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेंगे। 72 किलोमीटर पर घंटे की चाल को मीटर पर सेकंड बदलने के लिए 5/18 से गुणा कर देंगे, और समय लिया है 25 सेकंड, तो 18 चौक 72, और ये सब कुछ 500। चलो ये है प्रश्न। 15 मीटर प्रति सेकंड की चाल से जा रही एक ट्रेन एक खंभे को कितने समय में पार करेगी, जबकि ट्रेन की लंबाई 450 मीटर। तो पूछा है यहाँ पर समय, तो समय बराबर दूरी बटे 4, समय बराबर दूरी बटे 4। और हम जानते ही हैं पहले से कि जब कोई ट्रेन किसी खंभे को पार करती है तब अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करती है, तो अपनी लंबाई कितनी दे रखी है उसने, 450 मीटर,
और चाल भी बड़ी अच्छी दे रखी है इसने इस बार तो कि मीटर पर सेकंड में चाल और इधर मीटर, सीधा सीधा भाग मार दो। और जो ये आएगा निकल के ये सेकंड, क्योंकि ऊपर मीटर और नीचे मीटर पर सेकंड की चाल, तो 30 सेकंड। प्रश्न है, एक 260 मीटर लंबी ट्रेन एक 120 मीटर लंबे पुल को 19 सेकंड में पार कर जाती है। ट्रेन की चाल कितनी है? जानते हैं चाल बराबर दूरी बट्टे समय। और पहले ही नियम में देख लिया हमने कि 260 मीटर लंबी ट्रेन 120 मीटर लंबे पुल को पार कर रही है। तो जब कोई ट्रेन किसी पुल को पार करती है तब अपनी प्लस पुल की लंबाई, दोनों की लंबाई के बराबर दूरी पार करती है। तो 260 मीटर लंबी ट्रेन और 120 मीटर लंबा पुल, दोनों की लंबाई जोड़ देंगे तो 390 मीटर की दूरी 19 सेकंड में पार की। ये मीटर ये सेकंड, तो चाल निकल के आएगी वो भी मीटर पर सेकंड में ही आएगी। या 20 मीटर पर सेकंड, चाल को चेंज करेंगे किलोमीटर में तो 5 चौक 20, तो 18 चौक 72 किलोमीटर प्रति घंटा।